Okay. Yeah. So since we don't have that option now, Ramayana was supposedly written by Valmiki, whereas Mahabharata was written by Ved Vyas. ठीक है, तो रामायण वाल्मीकि, महाभारत वाज रिटर्न बाय वेद व्यास. ऑलराइट, ओके, मूविंग ऑन. इट इज बिलीव्ड दैट द इलियड एंड यूडेसी आल्सो इन दिस चैप्टर द फॉल ऑफ ट्रॉय वी आर गोइंग टू फोकस ऑन वन ऑफ दीज अर्ली एपिक्स ऑफ द ग्रीक लिटरेचर, यूरोपियन लिटरेचर की एक जो स्टोरी है, एक जो एपिक है, उस पे हम फोकस करने वाले हैं. ओके, सो इट इज बिलीव्ड, ऐसा बिलीव करने में आता है कि द इलियड एंड द ओडेसी वर कंपोज्ड एंड रिसाइटेड. व्हाट डू यू मीन बाय कंपोज्ड? दे वर क्रिएटेड एंड रिसाइटेड. Somebody created them and that same person recited. Recite करना मतलब गाना या बोलना. Recited by a blind poet named Homer, who lived about 900 BCE, 900 years before the Christian era, and who wandered. Wandered is roamed, idhar udhar bhatakna, from one Greek city or village to another, singing his poems to all those who would receive him in their homes and give him hospitality. तो ऐसा बिलीव करने में आता है कि ये जो द इलियड एंड द ओडेसी है वो किसने कंपोज की है, वो किसने बनाई है. 900 years before the Christian era, there was a person, there was this blind poet Homer. इन्होंने क्रिएट किया, इन्होंने मतलब एवरी घर पे वो जाके गाते थे. एवरी ही रोम्ड, ही वॉन्डर फ्रॉम एवरी ग्रीक सिटी, फ्रॉम एवरी ग्रीक विलेज, ही रोम्ड एवरीवेयर. Okay, and he went to all those people who would receive him, who were generous, and wo jo strangers ya visitors hote hain unko welcome karte hain apne ghar mein, unka do baat sunte hain, waise jo log hospitality jo hoti hai, warmth dete hain, to basically ye unke ghar jaate the. Okay, now पहले का जमाना थोड़ा अलग था, इसमें उसमें ऐसा नहीं था कि यू डोंट लेट स्ट्रेंजर्स कम इनटू योर हाउस इज समथिंग लाइक दैट. सो ही यूज्ड टू गो एवरीवेयर, ही यूज्ड टू सिंग, ही यूज्ड टू रिसाइट दीस पोम्स. ओके, एंड देयरफॉर ही वाज वेरी वेरी फेमस ड्यूरिंग दैट एज. दिस वॉन्डरिंग सिंगर हैज बीन ऑनर्ड थ्रू एजेस, करेक्ट. और ये जो वॉन्डरिंग सिंगर है उनको बहुत मतलब इतने अरसों से, इतने सालों से उनको ऑनर किया गया है, नॉट ओनली इन ग्रीस बट इन ऑल यूरोप. सिर्फ ग्रीस में नहीं बट बल्कि पूरे यूरोप में उनको बहुत ही रिस्पेक्ट दिया गया है. एंड ही इज रिगार्डेड एज द फादर ऑफ यूरोपियन पोएट्री. Very clear with this. He is regarded as the father of European poetry for the reasons that he has composed the Iliad and the Odyssey, and he has wandered from one Greek city village to another, and he has spread the love for poetry. One of the earliest poets there ever was. Okay. Now, the Iliad is the story. Now, in this para we very well come to know that aaj jo padhne wale hai, now we are going to focus on the first one, the Iliad. Ye jo epic hai us pe focus karne wale hai. So the Iliad is the story of Ilium or Troy. Iliad jo hai wo kiski story hai, is the story about Ilium or Troy. Troy is a city. Okay, okay. So a rich trading city in Asia Minor near the narrow sea that leads from the Aegean to the Black Sea. All right, so basically it tells that Troy ek bahut hi rich prosperous city hai in Asia Minor, sorry, in Asia Minor. Okay, and it is a city that was in between, it was situated near the narrow sea
that leads from the Aegean to the Black Sea. Aegean से Black Sea जाना होता है, तो Narrow Sea में एक city था ये. It was well situated both for commerce and agriculture. So now this paragraph is giving you some information, let's say a lot of information about the city of Troy. Okay, तो ये जो city है वो बहुत ही वेल सिचुएटेड, वेरी नाइसली सिचुएटेड फॉर बोथ कॉमर्स एंड एग्रीकल्चर. फॉर कॉमर्स, कॉमर्स मीन्स ट्रेडिंग, बिजनेस, ठीक है. तो बिजनेस के लिए, ट्रेडिंग के लिए, कॉमर्स के लिए बहुत ही वेल सिचुएटेड थी, और एग्रीकल्चर के लिए भी. ओके, सो इट वॉज वेरी वेल सिचुएटेड फॉर बोथ कॉमर्स एंड एग्रीकल्चर. In front of the city was the sea over which sailed the ships of Troy carrying goods and grains. Okay, so what happened was, so agar pehle statement diya hai that Troy was very well situated for both commerce and agriculture. Abhi commerce, commerce business ke liye kyun well situated tha? Why was that the ideal location? The reason mentioned here is that सिटी के एकदम सामने, ठीक है, एक बहुत वास्ट सी था जिसपे सेल्ड द शिप्स ऑफ ट्रॉय कैरिंग गुड्स एंड ग्रेन्स. बेसिकली जस्ट मीनिंग टू टेल यू दैट वो लोग सारे जो गुड्स थे अपने वहां, अपने सिटी में जो मैन्युफैक्चर करते थे, और जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स थे, इन सब का ये बिजनेस करते थे. एंड यू गाइस नो दैट पहले के जमाने में waterways was the ideal way of transportation, correct? Because roadways itna developed nahi tha, and airways to tha hi nahi. So waterways it was the ideal way of transportation, correct? So hum log ko aaj bhi malum hai Mumbai is such a business hub. बिकॉज इधर इम्पोर्ट एक्सपोर्ट बहुत ही ज्यादा होता है. इट इज अ नेचुरल डॉक यार्ड, इट इज अ पोर्ट. तो वैसे ही ये ट्रॉय जो था एक बहुत ही अच्छा पोर्ट था. मतलब ships could come here, it could land, it could anchor. Okay, so ये बहुत ही natural dockyard था इसके लिए. It was a very suitable place for the ships to come and go. Okay. And these ships carried goods and grains. Now, at the back rose the high peak of Mountain Ida, from which flowed many rivers and streams. Okay, at the back side of the city, there was this huge mountain ranges, and usme se sabse zyada highest peak tha Mount Ida ka, theek hai. और ये जो हाई माउंटेन रेंजेस थे उनमें से बहुत सारे रिवर्स और स्ट्रीम्स ओरिजिनेट होते हैं, जैसे सारे माउंटेन रेंजेस में से करते हैं. ओके, एंड द वैलीज अमोंग द हिल्स. नाउ बिकॉज हिल में से ओरिजिनेट होता है, नीचे आके वैली का जो वाटर या आजू बाजू की लैंड होती है वो बहुत ही फर्टाइल हो जाती है. फर्टाइल, वेरी सूटेबल फॉर एग्रीकल्चर. ओके, now so the valleys among the hills were well watered and fertile. Okay, so bahut hi well watered thi, fertile thi. Fertile is not barren. Okay, yeah, with corn growing in fertile fields and cattle feeding on the rich grass of the meadows while sheep fed on the slope of the hills. So basically telling you that there was this rich flora and fauna, correct? Unke paas cattle thi, unke paas bahut sari achhi cheeze thi, crops bahut acche se grow hote the, unke paas grass tha so that the cattle could feed. Okay, now round their city the Trojans had built a strong wall so that no enemy should attack them from the sea. Because it was so exposed, correct? ये जो था पीछे mountain ranges थी, जिधर भी mountain ranges थी उधर इतना डरने की जरूरत नहीं है. Because obviously there were these brave soldiers who had
who had some leverage, okay, वो हाइट पे रह के दूसरे जो एनिमीज अगर अटैक कर रहे हैं तो उनको हरा सकते थे बहुत इजीली. बाकी का जो साइड था, लेट अस अज्यूम थ्री साइड्स बाकी का जो था, इट वॉज वेरी एक्सपोज्ड टू द सी. ओके, सो इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट देयर ओन सिटी दे हैड बिल्ट दिस वेरी स्ट्रॉन्ग वॉल, करेक्ट, अराउंड द एंटायर सिटी, सो दैट कोई भी एनिमी उनको पानी से, ओके, वॉटर वेज से अटैक नहीं करना चाहिए, ओके, फ्रॉम द सी. Now this wall was so broad that people could stand and sit and walk on it. So ye bahut badi wall banayi thi. Now I'll just give you an example. Okay, Mumbai mein we have Marine Drives, and I'm sure you must have gone to it at least once in your life. Agar koi nahi gaya to unhone movies mein dekha hoga Marine Lines jo hai apna wo. Theek hai, us pe aap baith ke aise you could see the See, you could enjoy the weather, everything, correct? तो ये अपन उस पे बैठ सकते हैं, चल सकते हैं, we can enjoy ourselves. Likewise, इन्होंने क्या किया था, ये जो wall थी वो वैसी ही थी in a similar manner, just it was raised to a height. All right? तो वो बहुत ही ऊंची height पे थी, वैसे ही लोग उस पे broad थी ना, बहुत ही wide थी, तो लोग बैठ सकते थे, चल सकते थे, एंजॉय कर सकते थे, बट इट वॉज एट अ ह्यूज हाइट, सो अपॉन दैट दे कुड सिट एंड दे कुड वॉच द सी. या सो व्हाट हैपेंड वॉज, जस्ट अ सेकंड, या सो दे कुड स्टैंड एंड सिट एंड वॉक ऑन इट. नाउ बहुत ही नॉर्मल, बहुत ही अच्छा चल रहा था. The great gates stood open and people could go to the seashore outside and come in as they pleased. Obviously, unka abhi kya ho gaya? Now the entire thing, it stood like a strong fortress. Now we have seen a strong fortress. Bahut fort ki tarah ye pura place jo hai, wo reh gaya. We have so many examples of these Sanjay Leela Bhansali movies. Correct. They have this strong wall. मतलब fortress का image है. Correct. It has a very very strong wall. Now, ये जो great gates थे वो खुले रहते थे, तो मतलब लोग कभी भी बाहर जा सकते थे, अंदर आ सकते थे, जो भी करना था वो कर सकते थे. But in time of war, the gates would be closed. And then the city was like a strong fortress, quite safe from all attack. Protected by the walls surrounding it as well as by the hills behind. Okay, so now obviously when times are normal the gates were open, it was very free, but jab bhi war like times hote the, jab bhi battle hoti thi tabhi ye gate band ho jata tha, to andar ke log andar, bahar ke log bahar, matlab ye pura city jo hai wo ek bahut स्ट्रॉन्ग फोर्ट्रेस की तरह दिखता है. ठीक है, इट इज नाउ वेरी वेरी सेफ फ्रॉम द अटैक. ओके, इट इज प्रोटेक्टेड बाय द वॉल्स, इट इज ऑल्सो प्रोटेक्टेड बाय द हिल्स विच आर बिहाइंड इट. ओके, तो ये बहुत ही हाइट पे है, सो दैट ऑब्वियसली द एनिमीज हु आर डाउन, ओके, दे हैव डिफिकल्टी फाइटिंग देम, राइट. सो वॉल्स थे, सोल्जर्स थे, पीछे माउंटेन रेंजेस थे, तो ये सारी चीजों से ये ट्रॉय जो था, ये ट्रॉय का जो सिटी था, इट वॉज क्वाइट वेल गार्डेड, इट वॉज वेल प्रोटेक्टेड, एंड इट वॉज रियली रियली सेफ सिटी. नाउ दस ट्रॉय वॉज अ स्ट्रॉन्ग सिटी, स्ट्रॉन्गली प्रोटेक्टेड बाई इट्स वॉल्स एंड स्ट्रॉन्गली डिफेंडेड बाई इट्स ब्रेव सोल्जर्स. ऑब्वियसली व्हेन समबडी अटैक्ड देम, somebody fought them, ये defend करने के लिए उनके पास बहुत सारे brave soldiers भी थे. But all the kings, now comes the very very important part here. I hope you are listening to this attentively. Yeah. But all the kings and heroes of Greece had declared war against the Trojans. ऐसा हुआ था कि जो भी सारे ग्रीस के जो भी सारे किंग्स और हीरोज थे,
ठीक है, उन्होंने ट्रोजन्स पे एक वॉर डिक्लेयर किया था, पूरा जो ग्रीस था. नाउ आई विल जस्ट एक्सप्लेन यू व्हाई द किंग्स हियर, ओके, किंग्स एंड हीरोज, व्हाई, बिकॉज जैसे इंडिया था, करेक्ट, इंडिया में बहुत सारे छोटे छोटे स्टेट्स थे, बहुत सारे किंग्स थे, जब भी मोनार्की थी तभी बहुत सारे किंग्स थे, करेक्ट. वैसे ही ये जो ग्रीस था उसमें बहुत सारे छोटे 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 ऐसे पार्ट्स थे, स्टेट्स थे, यू कुड से मोनार्क थे, किंग थे. तो ये सारे किंग ने मिलके, बहुत सारे किंग्स थे, उन्होंने मिलके उन्होंने डिसाइड किया दैट वी आर गोइंग टू फाइट दीज ट्रोजन्स, वी आर गोइंग टू डिक्लेयर अ वॉर अपॉन देम. व्हाई? बिकॉज पेरिस, हु वाज अ प्रिंस ऑफ ट्रॉय, ठीक है, ट्रॉय के जो किंग थे, ट्रॉय का एक ही किंग था, वो एक सिटी था, करेक्ट. तो ट्रॉय के जो किंग थे उनका बेटा, मतलब पेरिस, ठीक है, ही हैड परसुएडेड, परसुएडेड मीनिंग कन्विंस्ड, पेरिस हैड कन्विंस्ड हेलेन, हु वाज द वाइफ ऑफ अ ग्रीक किंग मेनेलस. ये हेलेन कौन थी? ये मेनेलस एक ग्रीक के किंग थे, मेनेलस, ओके, उनकी बीवी थी हेलेन. अभी ये जो ट्रॉय का जो हमारा बच्चा है, हमारा प्रिंस है, उसने हेलेन को कन्विंस किया, उसने किसी की बीवी को बोला चल मेरे साथ भागा, ओके, तो एलप विद हिम, मतलब भाग जाना, टू रन अवे, ऑल राइट. सो ही हैड पर्सुएडेड हेलेन, हु वाज द वाइफ ऑफ अ ग्रीक किंग मेनेलस, टू एलप विद हिम. तो वो अपने जो हस्बैंड थे उसको छोड़ के ये पेरिस के साथ ट्रॉय में आ गए, ठीक है, ट्रॉय का जो सिटी था उस पे आ गए. सो पेरिस ने उसको कन्विंस किया, पेरिस ने उसको परस्यूएड किया, पेरिस ने उसको बोला कि खुद के हस्बैंड को छोड़ दे, मेरे साथ चल, ठीक है, तो वो भाग गई. नाउ ही हैड ब्रॉट हर टू ट्रॉय, द ग्रीक्स वांटेड टू टेक रिवेंज ऑन ट्रॉय फॉर द रॉन्ग डन टू मेनेलस. मेनेलस के साथ बहुत ही बुरी चीज हुई, ऐसा नहीं होना चाहिए था. इसके लिए सारे किंग ने क्या बोला कि ये बहुत ही गलत हुआ, इसका बदला तो हमें लेना ही चाहिए. सो टू टेक रिवेंज, सो टू टेक बदला, ये जो सारे ग्रीक के किंग्स थे उन्होंने एक वॉर डिक्लेयर किया अपॉन ट्रोजन्स. दे सेल्ड टू ट्रॉय एंड लेड सीज टू द सिटी. आई होप दिस इज वेरी वेरी क्लियर. आई विल जस्ट वेरी क्विकली गिव यू अ रीकैप ऑफ दिस. ओके, यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस टू अंडरस्टैंड द चैप्टर अहेड. ग्रीक के एक किंग थे मेनेलस, ठीक है, वन ऑफ द किंग्स थे मेनेलस. मेनेलस की बीवी थी हेलेन. हेलेन सबसे ज्यादा खूबसूरत वुमेन थी इन द एंटायर वर्ल्ड, ठीक है. अभी पेरिस ने क्या किया, पेरिस जो ट्रॉय का प्रिंस था, ठीक है, उन्होंने बोला हेलेन को, उन्होंने कन्विंस किया हेलेन को विद द हेल्प ऑफ अ गॉड, दैट आई विल एक्सप्लेन इट टू यू लेटर ऑन, ठीक है. तो उसने बेसिकली अभी ये समझ रहे कि उसने परस्यूएड किया हेलेन को कि मेरे साथ भागा, तो वो ट्रॉय में आ गई, ठीक है. तो ग्रीक्स को लगा रहे एक बहुत गलत बात हो गई, ऐसा थोड़ी करते हैं, कौन करता है. तो ट्रोजन्स पे बहुत गुस्सा था, ट्रॉय पे बहुत गुस्सा था. तो उन्होंने सारे लोगों ने मिलके, ऑब्वियसली पर्सनल एजेंडा थे सबके, तो ये सारे लोग मिलके ट्रॉय पे सेल, मतलब ट्रॉय तक सेल किया सी वॉयज की और आ गए. एंड दे लेड सीज टू द सिटी. सीज मीन्स टू सराउंड द पर्टिकुलर प्लेस फ्रॉम ऑल द साइड्स एंड नॉट लेट एनी बॉडी गो आउट और कम इन. सो दैट इज अ सीज टू द सिटी, चारों तरफ से घेर लेना, ठीक है. The Trojans too, obviously, now when your city is attacked, the Trojans too fought hard and the siege continued for 10 long years. 10 साल तक वो वैसे का वैसा रहा. Just imagine, you could not roam freely, you could not go out of the home, you could not just go to the sea, nothing at all. We know the pain of this because we have been locked up in our houses since like so many months, correct? So, you know what I'm exactly talking about. Okay. So, ये जो ग्रीक्स आए थे, उन्होंने 10 साल तक उधर ही फाइटिंग चालू थी. The fighting went on daily, but the siege did not end. रोज फाइटिंग होती थी, but ये siege खत्म ही नहीं हुआ.
On one hand, the Greeks could not take the city, and on the other hand, the Trojans could not force them to sail away. एक साइड क्या बात थी कि ये जो ग्रीक्स थे वो सिटी नहीं ले सकते, मतलब ग्रीक्स कुड नॉट एंटर ट्रॉय, कुड नॉट एंटर द सिटी ऑफ ट्रॉय. वो लोग ट्रोजन्स को मार के सिटी के अंदर घुस नहीं सकते थे. दूसरी तरफ ये था कि ये जो ट्रोजन्स थे वो भी ये ग्रीक्स को मतलब उधर से निकाल नहीं सके, उनको सबको मार के या जो भी है उनको यू नो नॉट you know, force them to sail away. So, basically, both of these armies, both of these parties were quite of equal strength. Okay, they were fighting, a lot of people were killed, but they could not overpower each other. इनकी जो strength, इनका जो power था, वो quite similar था. बहुत ही दोनों strong teams थी. मतलब ऐसा नहीं होता था कि कौन किसको हराए. दोनों एक दूसरे को हरा ही नहीं सकते थे. ठीक है. Now every day the Trojans came out of their gates and the Greeks came out of their tents and ships and the fighting went on. ये लोग अपने घर से निकलते थे, ये लोग अपने टेंट और शिप में से निकलते थे, and the fighting went on and on. Sometimes there were great battles between the two armies. Sometimes there were single fights between two great heroes. Sometimes the Trojans had the better of it and sometimes the Greeks. But still the fighting went on. अच्छा, आप लोगों ने बहुत बार मूवीज में ये देखा है कि कभी कभी ऐसा होता है कि देयर आर ओनली टू पीपल फाइटिंग. इफ आई गिव यू एन एग्जांपल, इफ यू हैव वॉच्ड द मूवी पद्मावत, ओके, पद्मावत में लास्ट का जो एंडिंग सीक्वेंस है उसमें ऐसा था कि देयर शाहिद कपूर एंड रणवीर सिंह, ओके, दीज टू पीपल कैरेक्टर्स के नाम मुझे नहीं मालूम. Yeah, whatever that is. So both of them were fighting. Now because it was only two of them, although unki puri armies unke saath thi, nobody is allowed to fight because two great heroes are fighting. So nobody can fight then. Okay. Then there is this other thing where the entire army is fighting with each other. Okay, there are sometimes troops fighting with each other. So group of soldiers were fighting with each other. तो ऐसा ही होता था, कभी कभी दो लोग फाइट करते थे जो बहुत ही बड़े नेशनल हीरोज थे, कभी कभी पूरी आर्मीज फाइट करती थी, कभी कभी ऐसा लगता था कि ग्रीक्स बहुत ही अच्छा मतलब फाइट कर रहे हैं, उन्होंने बहुत लोगों को मार दिया, बहुत ही अच्छा हुआ. कभी कभी ऐसा लगता कि ट्रोजन्स का आज बहुत दिन अच्छा था, तो दे यू नो किल्ड अ लॉट ऑफ पीपल, दे डिस्ट्रॉयड गुड अमाउंट ऑफ दिस ग्रीक आर्मी, बट कोई भी एक को हरा नहीं सका. ओके, दे डिड नॉट विन, दे डिड नॉट मेक द अदर वन लूज, करेक्ट. सो द फाइटिंग स्टिल वेंट ऑन. नाउ द ग्रेट ग्रेट हीरोज ऑन बोथ साइड्स वर किल्ड इन द कोर्स ऑफ द वॉर. दोनों तरफ के बहुत जो ग्रेट हीरोज थे, दोनों साइड के ऑब्वियसली कितने सारे आर्मी ऑफिसर ये है वो, बहुत सारे ऐसे थे, वो They were killed in the course of the war. 10 साल में कितने लोगों की मौत हो गई. After leading the defense of his city for 9 years, the brave Hector was at last killed by Achilles, who none could resist. Okay, let me explain this. Now Hector was the army commander, you could say. Okay, the defense of his city को वो लीड करते थे, वो लीडर थे. किसके लीडर थे? अपनी आर्मी, ट्रोजन्स की जो आर्मी थी उनके सबसे अच्छे लीडर थे. ओके, सो सी इट इज गिवन हियर, आफ्टर लीडिंग द डिफेंस ऑफ हिज सिटी, हिज सिटी मतलब ट्रॉय का डिफेंस, ट्रॉय को डिफेंड, अपनी सिटी को डिफेंड करने के लिए उन्होंने 9 years यू नो वॉर में निकाले. Okay, so after leading the defense of his city for 9 years, the brave Hector was at last killed by Achilles. और किसने मारा हेक्टर को? किसने मारा? मारा अकील्स ने मारा. तो obviously अकील्स किधर का हुआ? ग्रीक आर्मी का हुआ. Okay, that is but obvious. So अकील्स was from the Greek army. He was a very very great hero. Okay. तो ये जो ग्रेट हीरो है अकील्स, उसने हेक्टर को मार दिया. और उनको ये अकील्स थे, उनको ऐसा वरदान था, उसकी बहुत ही अलग बढ़िया स्टोरी है, वी डोंट हैव टाइम फॉर दैट राइट नाउ,
बट इसका मतलब था अकील्स एंड अकील्स उसको कोई मार ही नहीं सकता था, मतलब उनको ऐसा वरदान था कि उनकी बॉडी पे कितने भी वुंड्स क्यों ना हो जाए, ठीक है, ही कुडंट डाई, मतलब उनको खून ही नहीं निकलता था. फॉर एग्जाम्पल इफ आई पोक यू विद अ नाइफ और आई तलवार लाके कुछ भी उनको करते, उनको लगता ही नहीं था. ओके तो उनको खून ही नहीं निकलता, उनको बॉडी पे पूरा ही वॉज ऐसे बोलते हैं ना प्रोटेक्टेड समहाउ. ओके बट अकील्स हिमसेल्फ वॉज लेटर किल्ड ऑन बाय अ पॉइजन्ड एरो दैट एंटर्ड हिज हील, द ओनली पार्ट ऑफ हिज बॉडी वेयर ही कुड बी वाउंडेड. सो एज आई टोल्ड यू, एक ही पार्ट ऑफ हिज बॉडी कुड बी वाउंडेड, वाउंडेड मतलब उधर से खून निकल सकता है बेसिकली, ठीक है. तो एक ही पार्ट ऑफ द बॉडी ऐसा था उनका, और एक बार उन्होंने हेक्टर को मार दिया, उसके बाद पॉइजन्ड एरो उनकी हील में घुसा, ठीक है, एंड देन ही फाइनली डाइड ड्यू टू इट. ओके स्टिल लेटर नाउ आफ्टर दिस पेरिस हिमसेल्फ वाज किल्ड आल्सो बाय अ पॉइजन्ड एरो. ऐसा बिलीव करने में आता है कि पेरिस खुद जो हेलेन को भगा के लेके आया था वो खुद भी मर गया, ओके, बाय अ पॉइजन्ड एरो व्हिच एंटर्ड हिज बॉडी. The Trojans were tired of being shut up in their city and the Greeks were longing to see their homes again, but still the fighting went on. Now, dono armies jo thi wo bahut hi thaki hui thi. We can't even imagine 10 long years ki jo fighting hoti hai. Okay, ye log ko apne city, matlab city free chahiye thi. They wanted to go outside, roam outside, be happy and all. Whereas Greek ko ghar jana tha. मतलब बस हो गया ये फाइटिंग, दे वर लॉन्गिंग, दे वर वेटिंग टू सी देयर होम्स, बट ये फाइटिंग तो चलता ही रही, ठीक है ना. लेट अस जस्ट कंटिन्यू विद द नेक्स्ट पार्ट फॉर अबाउट लाइक 4 मिनट्स सो दैट वी कैन सी. ओके ना लेट मी जस्ट बिगिन विथ योर पार्ट 2. ओके At last, Troy was taken not by force. Now we already know who loses because plot आपके chapter name के chapter में ही दे दिया है, fall of Troy. The Troy is going to fall, you know that. Okay. So at last, Troy was taken not by force but by a trick. Not by force, not by their army, not by the strength of the Greeks, but by their trick. Okay. So at last, Troy को हराया गया. उनके फोर्स से नहीं, ग्रीक्स के फोर्स से नहीं, बट ग्रीक की एक ट्रिक थी, ठीक है. इट वॉज द कनिंग ओडेसिस हु थॉट ऑफ अ प्लान टू ऑब्टेन द विक्ट्री. ओके तो हियर वी अंडरस्टैंड दैट ओडेसिस वॉज इन टीम ऑफ द ग्रीक्स. ओडेसिस कौन था? एक बहुत बड़ा ग्रीक हीरो था. ही वॉज अ ग्रेट ग्रीक हीरो, ग्रीक की टीम में था, ठीक है. उन्होंने एक बहुत, ही वॉज वेरी कनिंग, ही वॉज वेरी एम्बिशियस. ओके सो ही थॉट ऑफ अ प्लान के हम लोग ऐसा ऐसा प्लान करते हैं, ठीक है, एंड दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू ऑब्टेन विक्ट्री, दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू विन इन फ्रंट ऑफ द ट्रोजन्स, बिकॉज 10 साल फाइटिंग किया, कोई हार ही नहीं था. नाउ वी आर टायर्ड, वी आर सो सो टायर्ड, वी आर फेड अप, वी आर फ्रस्ट्रेटेड, सो वी हैव टू डू समथिंग, वी हैव टू विन अगेंस्ट देम एंड देन फाइनली दिस वॉर शुड बी ओवर. ओके सो इन द नेक्स्ट पैराग्राफ वी विल ओनली डू योर we will only do the next paragraph and then we are done. So next paragraph में पूरा आपका part 2 का plot है, ठीक है, कि क्या कौन सा तरीका होता है, which way do they you know apply so that they could obtain victory. Okay. Let us build a great wooden horse, he said, big enough to hold men inside it, and let some of our best fighters hide inside the horse. Then let us burn our tents and pretend to sail away. Pretend just to act to sail away in our ships. But instead of sailing away, we will return in the night when the Trojans are asleep. We will attack the city and burn and kill. तो उनका पूरा प्लान क्या था कि हम लोग इधर है ना एक बहुत बड़ा वुडन हॉर्स छोड़ के चले जाएंगे. हम ऐसा बिहेव करेंगे, हम ऐसा एक्ट करेंगे, वी विल फेक इट. ओके व्हाट वी विल डू, वी विल जस्ट
बर्न अवर टेंट्स एंड शिप्स एंड वो सब लेके हम चले जाएंगे, उनको लगेगा फाइटिंग ओवर, ठीक है, और ये ग्रेट वुडन हॉर्स इधर रख के जाएंगे, ओके, और ये वुडन हॉर्स के अंदर लोग छुपाएंगे, ऐसा कुछ करेंगे कि अंदर लोग है, ठीक है, एंड जब रात को सारे लोग सो गए हैं ना, तब हम वापस आएंगे और ये पूरा जो स्लीपिंग सिटी ऑफ ट्रॉय जो है ना, उसको हम अटैक करेंगे, हम बर्न एंड वील किल. All right. So I guess here we end our chapter. I know that you can't ask me any sort of doubts or anything, but I hope this much was very clear. The next part we will see in the next class. Okay. Now, anybody? There are so many people raising their hands. Let me see. Okay, fine. All right. So if you have any doubts, you could just contact, and we are done for today's lecture. Thank you very much, everyone. Sorry for the inconvenience caused to you. Take care. Stay safe. Thank you very much. Have a good day. Bye.